हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज का वीडियो कोई व्लॉग नहीं होगा, बस इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन है हमारे चैनल के बारे में। आपको पता होगा कि कुछ समय से वीडियोस नहीं आ रही है क्योंकि कंटेंट तो है लेकिन बस थोड़ा क्वालिटी का कमी हो रहा है हमारे पास। तो उसको सुधारने के लिए हमने दो चीज़ें की है। सबसे पहले ग्रीन स्क्रीन है क्योंकि इस चैनल पर अब हमारे सिर्फ व्लॉग ही नहीं आएगा, कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ें भी आएगी। तो उसको सुधारने के लिए और बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए पड़ेगी। तो उसके लिए सबसे पहले है हमारी ग्रीन स्क्रीन और दूसरी चीज़ है हमारे ट्राइपॉड। हमारे पास कैमरा नहीं है लेकिन हम फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहे हैं, लेकिन उसको पे माउंट करने के लिए और इस पर स्टडी मोड के लिए हमें ट्राइपॉड की ज़रूरत है जो हमने मंगाया। तो चलिए आज इसका अनबॉक्स करते हैं। तो बने रहिए इस चैनल पे। आज से रेगुलर वीडियो कोई ना कोई आपको किसी भी चीज़ के ऊपर आपको मिलेगी इसी चैनल पर। तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर दें। चलिए अनबॉक्स करते हैं। हमारे पास कोई ओरिजिनल चाकू तो नहीं है लेकिन हमारा रामपुरी चाकू है जो भिंडी के अलावा बहुत कुछ काटेगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ग्रीन स्क्रीन का अनबॉक्स करते हैं। इसमें ट्राइपॉड है, ये हमारा रामपुरी चाकू। आज तक ये सिर्फ भिंडी विंडी लौकी कद्दू ये काटता था, आज से अनबॉक्सिंग भी करेगा। ऐसा ना हो अनबॉक्स करने के चक्कर में अंदर की स्क्रीन फट जाए। क्या ये हमें पड़ी है लगभग 475 की। इस पे एड्रेस है तो नहीं दिखा सकते। ये है बॉक्स, तो किसी काम का है नहीं तो है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है यार। अगर इसकी क्वालिटी अगर अच्छी होगी तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप जाके खरीद सकते हैं। तो इसको लगाने के बाद पता चलेगा। इसमें भी चीज़ें आई हैं यार। इसमें पॉलीथीन में तो कुछ नहीं दिया, लेकिन इसमें ये हुक दिए हैं लगाने के लिए। और ये है हमारी ग्रीन स्क्रीन। हाँ लेकिन ये है हमारे पास डबल स्टैंड नहीं है, उसको लगाने के लिए डबल स्टैंड चाहिए पड़ती है, वो हमारे पास नहीं उसका। लेकिन जुगाड़ है हमारे पास क्योंकि यार इंडियन है यार, देसी जुगाड़ रहता है अपने पास। अभी इसको रखते हैं साइड में और ट्राइपॉड का अनबॉक्स। ये सारे मैंने बजट में ही मंगाए हैं, अराउंड अंडर 500 के ही है सारे। यहाँ मैंने अपना नेक बैंड डाला हुआ है, बार बार आगे पीछे हो रहा है, इसलिए मैं बोया का माइक M1 मंगाया है। ये दोनों आज ही डिलीवर हो गए लेकिन वो कल डिलीवर होगा, उसका तो अनबॉक्सिंग नहीं चाहिए। पर ये दोनों चीज़ें हमारे पास पहले तो अनबॉक्स बनता है। नवी नवी चीज़ें हैं यार। तो कैमरामैन से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आगे आइए। ये है ट्राइपॉड। ये भी हमें अराउंड 451 का पड़ा है। हाँ लेकिन अगर अमेजोन प्राइम है तो शायद अभी सेल में ये 348 का पड़ रहा है, तो मतलब 100 रुपीज़ सस्ता है अमेजोन पर। इसमें भी कुछ नहीं है, ये हमारे किसी काम का नहीं। तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये क्या बात है, बैग भी दिया है इसको रखने के लिए। खाली प्रमोशनल ऑफर 100। ये हमारा ट्राइपॉड, इसका माउंट है साथ में है। इसके बता देता हूँ मैं आपको, ये अप्रोक्सीमेट ये लोग कर देंगे, लोग हो जाए। सोचा भाई टूटा हुआ है क्या, लेकिन नहीं है सर।
ऐसे निकला हुआ है। क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन प्राइस रेंज में कई एक्सपेक्ट करेंगे। हल्का है बहुत ज़्यादा, लेकिन हमारे फ़ोन के लिए सबसे बेस्ट है। देख रहे हैं इसके डंडी सही से लग नहीं रहा है। लो ये है, कितना हाइट है, ये लगभग 4 फीट का है, 4 फीट ज़्यादा हो गया। तो ये है दोनों चीज़ें। बोया का माइक M1 आएगा, उससे ये भी OnePlus के नेकबैंड बुलेट वायरलेस Z2 से रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन जो अगले वीडियो होंगे वो बोया के माइक M1 से रिकॉर्ड होंगे। ग्रीन स्क्रीन का भी इसमें योगदान रहेगा। तो अगली वीडियो काफ़ी अच्छी आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।